घोंसला बनाया इसने, पर इससे बना नहीं। और ये देखो अधूरा छोड़ के चली गई बेचारी। अब इसने घोंसला बनाया है वहाँ जा कर के। चिड़िया है, देखो आगे बढ़े अंडों पे। हाँ ये बैठ रही है। हाँ। इसका पार्टनर देखो कहाँ पेड़ पे बैठ गया था, देखो अब आ, और ये यहाँ पे खाना खा रही है। ये बैठा हुआ इसका पार्टनर, देखो आप पेड़ पे, जो इसकी रखवाली भी करता रहता है हर टाइम। और ये मैंने खाना डाला है इन लोगों के लिए, पपीता, आम और जामुन। ये अंडे हैं इसके, देख रहे आप। ये खाना भी खा रहे। एक बच्चा निकल गया अब इसका। हाँ 3 बच्चे अभी निकलने वाले, 3 अंडे हैं। ये 2 हो गए आज। मैं टाइम टू टाइम इनकी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये 2 बच्चे हैं देखो। अब ये इनको आवाज़ मार लाई भी है। ये देखो है कोई इसका कीड़ा है इसके मुंह में कोई।